हल्का छोड़ो, लंबा सांस लो एक बार, छोड़ो। वेरी गुड। ब्रीद इन, आउट। उधर घूम जाओ, लेग स्ट्रेट करो, लोअर लेग स्ट्रेट करो, नीचे वाला पैर स्ट्रेट करो, नहीं गिरोगे नहीं आप, डोंट वरी। होल्ड करो हैंड को, नॉर्मल ब्रीदिंग रखो। ब्रीद इन, आउट, ब्रीद इन, आउट। और नीचे आ जाओ, थोड़ा सा स्लाइटली डाउन हो, दैट्स इट। जो पहले आपका लेग का जो रोटेशन था ना ऊपर नीचे, वो अभी बिल्कुल इक्वल आ गया है।